हेलो हाय एवरीवन दोस्तों, एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। देखिए दोस्तों, आईबॉल कंपनी का 2.1 का होम थिएटर मेरे पास रिपेयर के लिए आया है, जैसे कि आप यहाँ पर वीडियो में देख रहे हैं दोस्तों। अभी इसमें क्या प्रॉब्लम है और उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, सब कुछ वीडियो में बताऊंगा दोस्तों आगे। तो आपने इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना है दोस्तों। अभी देखिए, कस्टमर का कहना है कि इसमें से जब भी हम इसको पावर दे रहे हैं तो इसमें से एक अलग सी ही आवाज़ आ रही है दोस्तों। तो अभी देखिए, कस्टमर ने जो है मेरे पास ये इसके जो सेटेलाइट स्पीकर होते हैं वो भी कस्टमर लेकर आया है दोस्तों। देख सकते हो आप, ये आईबॉल के 2 सेटेलाइट स्पीकर है। और अभी इसको मैं यहाँ पर साइड में रख देता हूँ। और देखिए दोस्तों, सबसे पहले जो है हम यहाँ पर इसको पावर देंगे। पावर देने के बाद में देखिए इसमें कैसी आवाज़ आती है। तो इसका जो बेस का वॉल्यूम है ये सब हम यहाँ पर फुल कर देते हैं दोस्तों। देखिए, जैसे ही पावर ऑन करता हूँ तो यहाँ पर बस इस तरीके से कर रहा है और यहाँ पर ये नहीं चल रहा है दोस्तों। तो आईबॉल का ये 2.1 का होम थिएटर है, देख सकते हो आप। और यहाँ पर ये पुराना मॉडल है जिसमें ब्लूटूथ नहीं आया करता था, हमने इसके अंदर ब्लूटूथ लगाया है। इसमें ब्लूटूथ कैसे लगाते हैं इसका भी वीडियो चैनल पर है दोस्तों। देखिए दोस्तों, इसमें बहुत ही कम आवाज़ आ रहा है। अभी इस आवाज़ को कैसे बढ़ाएंगे, यानी कि बेस इसमें ना के बराबर ही आ रहा है। लगभग 20% इसके अंदर बेस जो है हमें सुनने के लिए मिल रहा है दोस्तों। बट इसका सेटेलाइट जो है वो बिल्कुल यहाँ पर ठीक चल रहा है। तो किसी जो दुकानदार के पास वो लेकर गए थे और वहाँ पर उन्होंने रिपेयर भी किया, बट वहाँ पर 2 दिन ही चला है और उसके बाद में वो मेरे पास रिपेयर के लिए आए। बट मेरे पास जो है बहुत सारे काम होते हैं दोस्तों, कंपनी के काम होते हैं और मल्टीपल होम मेंटेनेंस होता है जो कि मैं कस्टमर के घर पर ही जाकर करता हूँ, जिसके कारण मुझे टाइम की दिक्कत होती है दोस्तों। और उनसे मैंने पहले ही कह दिया था कि आप मेरे पीछे ना लगे, कहीं और करें। तो उन्होंने नहीं कहा, मेरे पास पहले भी उन्होंने 2 से 3 बार किया था, तो उनको एक अच्छा विश्वास बन गया है दोस्तों। और अभी देखिए, कस्टमर को मैंने पहले बता दिया है, तो उन्होंने कहा जब आपसे बने तब आप बनाकर दे दीजिएगा। तो चलिए टॉपिक के और बढ़ते, वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए अभी देखिए इसको मैं इधर के साइड में कर देता हूँ और पीछे के साइड से हम जाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो, पीछे के साइड से मैंने पहले ही इसको खोल कर रखा है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। और देखिए उन्होंने किस तरीके से जो पेज को यहाँ पर टाइट करके रखा था दोस्तों, ये वायर वगैरह किस तरीके से डाल कर रखे। और यहाँ पर कस्टमर का जो है नेम वगैरह भी है, मोबाइल नंबर, उसके ऊपर आप कॉल वगैरह ना करें दोस्तों। तो चलिए इसको मैंने यहाँ पर खोल दिया है। खोलने के बाद में देखिए यहाँ पर हम इस तरीके से इसको रखेंगे दोस्तों। और रखने के बाद में सबसे पहले जो है यहाँ पर इसमें सेटेलाइट का जो है आवाज़ का हम देखेंगे। इसकी जो कनेक्टर है तो ऑडियो आउटपुट यहाँ पर है, आप देख सकते हो, शायद आपको दिखाई दे रहा होगा अच्छे से। देखिए ऑडियो आउटपुट, तो इसमें मैं एक पिन लगा देता हूँ और जो दूसरी पिन है वो भी इसके अंदर में लगा देता हूँ दोस्तों। शायद थोड़ा यहाँ पर वायर की कमी है, तो कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, हम यहाँ पर इसको अच्छे से एडजस्ट करेंगे। अभी देखिए इसकी जो वायर है ये मैंने यहाँ पर लगा दिया है दोस्तों। अभी इसके जो तार है उस तार को भी मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। देखिए मैंने लगा दिया है, कनेक्शन हमारा लगभग हो चुका है, पावर यहाँ पर आ चुकी है। और इसके अंदर जो है एनसीएस का कोई भी गाना आपको सुनाकर दिखा देता हूँ दोस्तों, ताकि चैनल पर कॉपीराइट ना आए। तो मैंने देखिए यहाँ पर एनसीएस का सॉन्ग जो है डाउनलोड करके रखा है क्रोम ब्राउज़र फीचर से, यूट्यूब के स्टूडियो लाइब्रेरी से। तो यहाँ पर मैं पावर को ऑन कर दिया है। अभी तो देखिए सेटेलाइट में आवाज़ बिल्कुल अच्छे से आ रहा है, बट यहाँ पर जो है इसका अभी देखिए थोड़ा बेस का प्रॉब्लम है। बेस का थोड़ा यहाँ पर प्रॉब्लम है दोस्तों। तो चलिए हम पहले बोर्ड को इस तरीके से घुमा लेते हैं। और यहाँ पर देखिए आपको शायद अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा होगा, इसको आगे कर लेता हूँ मैं और कैमरे को थोड़ा अच्छे से यहाँ पर सेट कर लेंगे दोस्तों, ताकि आपको यहाँ पर अच्छे से दिखाई दे। देखिए यहाँ पर मैंने कैमरे को सेट कर दिया है और आप यहाँ पर देख सकते हो। थोड़ा शायद मैं जूम अप बढ़ा लेता हूँ ताकि आपको यहाँ पर अच्छे से क्लियरली दिख सके दोस्तों। देखिए इसमें तीनों आईसीज यहाँ पर डल चुकी है दोस्तों। डलने के बाद में यहाँ पर जो इसमें हमिंग यानी कि नॉइज़ का प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है। अभी मैं यहाँ पर साउंड को ऑफ कर देता हूँ। इसमें जो है नॉइज़ का प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों। नॉइज़ का प्रॉब्लम किस कारण से आता है, इसके अलग अलग रीज़न हो सकते हैं। सबसे पहले कैपेसिटर से भी आता है। जो कैपेसिटर होते हैं इस तरीके के इसमें लगे होते हैं। देखिए दोस्तों ये वाला कैपेसिटर, और देखिए यहाँ पर ये वाला कैपेसिटर जो कि 35 वोल्ट और 2200 योग का होता है, या फिर 25 वोल्ट 2200 योग का होता है। तो देखिए अलग अलग वैल्यू के यहाँ पर कैपेसिटर होते हैं दोस्तों। इनको मैं यहाँ पर साइड में कर देता हूँ। अब देखिए
सबसे पहले आपने देखना है इसकी आईसीज वगैरह डली हुई है, तो इसका कैपेसिटर वगैरह देखना है, कैपेसिटर देखेंगे हम, और इसका जो वोल्टेज है, वोल्टेज को सबसे पहले हम यहाँ पर चेक करेंगे दोस्तों। तो मैं यहाँ पर जो है इसके वोल्टेज को जो है वो चेक करता हूँ दोस्तों सबसे पहले। और इसका नॉइज़ का एक और कारण होता है दोस्तों, इसका जो ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर ख़राब हो जाने के कारण होता है, या फिर ये देखिए इस तरीके से इसके अंदर ये जो है डायोड लगी होती है दोस्तों, ये वाले डायोड, तो ये डायोड से भी ये प्रॉब्लम बनती है, ये वाले कैपेसिटर से भी ये प्रॉब्लम बनती है, और अंदर ये ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, तो ट्रांसफार्मर से भी ये दिक्कत जो है यहाँ पर बनती है दोस्तों। आपने ट्रांसफार्मर देखा होगा, ये वाला ट्रांसफार्मर देखिए अंदर इस तरीके से ये अलग अलग कारण से प्रॉब्लम बनती है दोस्तों। तो कभी कभी डीसी आने से भी ये कारण बनती है नॉइज़ की, स्पीकर में डीसी आ जाती है, आईसी शॉर्ट हो जाती है, और अलग अलग कारण से ये प्रॉब्लम बनती है दोस्तों। तो सबसे पहले हम मल्टीमीटर को लेंगे दोस्तों। यहाँ पर मैं मल्टीमीटर को लेता हूँ, देखिए आप यहाँ पर मल्टीमीटर को देखिए दोस्तों, मैं मल्टीमीटर को ले लिया है, और थोड़ा अच्छे से देखिए मल्टीमीटर को मैंने 20 की रेंज पर लगा दिया है। अब हम सबसे पहले इसका जो है यहाँ पर यही चेक करेंगे, तो मैं इसको ग्राउंड पे लगा देता हूँ, और ग्राउंड इसका ये वाला है, कैपेसिटर के बीच का पॉइंट, और यहाँ पर देखेंगे हम तो हमें पॉजिटिव के 15 वोल्ट मिल रहे हैं, और यहाँ पर देखेंगे तो नेगेटिव के हमें 14 वोल्ट मिल रहे हैं दोस्तों। तो ठीक है, एक आधा वोल्ट से चल जाता है, बट यहाँ पर ये 12, 10, 11 ऐसे नहीं होना चाहिए दोस्तों। ऐसे होगा तो यहाँ पर जो है ये प्रॉब्लम करने लगेगा। ट्रबल तो आपको अच्छे से आ जाएगा दोस्तों, बट बेस को जो यहाँ पर है थोड़ी प्रॉब्लम करेगा, यानी कि बहुत ज़्यादा भी प्रॉब्लम कर सकता है। तो अभी देखिए मैं यहाँ पर सॉन्ग प्ले करके आपको ये फॉल्ट दिखा देता हूँ दोस्तों। अभी हम यहाँ पर वोल्टेज चेक करेंगे, देखिए यहीं पर लगा देता हूँ मैं। देखिए दोस्तों अभी 13 वोल्ट बन गया है, यानी कि वोल्टेज यहाँ पर अप एंड डाउन हो रहा है, फिक्स नहीं है वोल्टेज। यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर देखिए 60 वोल्ट के करीब यहाँ पर वोल्टेज है दोस्तों, देख सकते हो आप मल्टीमीटर में। देखिए दोस्तों 60 प्लस हमें यहाँ पर वोल्टेज देखने के लिए मिलता है, 18 वोल्ट तक ऐसी चल जाती है दोस्तों। और यहाँ पर देखिए यानी कि लगभग 3 से 2.5 से 3 वोल्ट का यहाँ पर डिफरेंस हो रहा है दोस्तों, जिसके कारण ये नॉइज़ की प्रॉब्लम इसमें बन रही है। तो चलिए अभी हम देखते हैं पावर को हम यहाँ पर ऑफ़ कर लेते हैं दोस्तों। और पावर को ऑफ़ करने के बाद में हम इस तरीके से इसको घुमा लेते हैं, शायद इस तरीके से मैं मल्टीमीटर को यहाँ पर साइड में कर देता हूँ। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है अच्छे से देखिए, आप यहाँ पर अच्छे से देखिए ये पिनों को भी मैं निकाल लेता हूँ, थोड़ी यहाँ पर दिक्कत कर रही है पिने, तो पिनों को भी निकाल देता हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों शायद इस तरीके से, देखिए इसमें जो कनेक्शन है यहाँ पर कैपेसिटर का, ये देखिए पूरा कैपेसिटर ये हिल रहा है दोस्तों। यहाँ पर थोड़ा जूम अप आपको करके दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे। ये वाला जो कैपेसिटर है देखिए अच्छे से देखिए, ये देखिए ये वाला कैपेसिटर देखिए दोस्तों, देखिए ये पूरा नीचे से जॉइंट से निकल चुका है देखिए पूरा, और यहाँ पर ये फिक्स है। पिछली बार मैंने दोनों कैपेसिटर यहाँ पर रिप्लेस कर दिए थे दोस्तों, और ये कैपेसिटर मैंने ही डाले हुए हैं, बट ये शायद उस मैकेनिक ने देखा नहीं है कि कैपेसिटर का यहाँ पर दिक्कत है। तो चलिए कैपेसिटर को मैं सबसे पहले यहाँ पर शॉर्ट आउट कर देता हूँ, यानी कि बाहर निकाल देता हूँ दोस्तों। तो हम हमारे आयरन का यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं, देखिए इस तरीके से। अब इसके अंदर कौन सा कैपेसिटर है, कैसे है, सब कुछ आपको मैं बताऊँगा दोस्तों स्टेप बाय स्टेप। देखिए फटाफट से देखिए ये यहाँ पर निकल चुका है। अब इसकी वैल्यू देखना है आपने कौन सा है, और इसमें जो है निगेटिव पॉजिटिव होता है दोस्तों। तो अपने देखना है जो वाइट पट्टी बनी हुई है वो निगेटिव है, और इधर के साइड में राइट के साइड में पॉजिटिव है। तो देखिए यहाँ पर ये कैपेसिटर है, कैपेसिटर की वैल्यू दिखाता हूँ आपको, और 25 वोल्ट लगभग 2200 यूएफ का केल्ट्रॉन का कैपेसिटर, जो कि मैंने ही डाला था। इस होम थिएटर के 1 से 2 वीडियो मेरे चैनल पर अवेलेबल है दोस्तों, वहाँ पर जाकर देख सकते हो। और इसकी जो एक लेग है वो लेग ही यहाँ से टूट चुकी है दोस्तों, जिसके कारण यहाँ पर ये प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है, और जो हमिंग इसी के कारण बन रही है दोस्तों। तो चलिए अभी मेरे पास एक और कैपेसिटर है, जो कि मैंने ये देखिए ये मेरे पास बोर्ड होते हैं, क्योंकि मेरे पास टाइम की दिक्कत होती है दोस्तों, जिसके कारण जो है मैं मार्केट में सामान लाने के लिए नहीं जाता हूँ, क्योंकि अभी जो एम्पलीफायर इसका काम जो है मैंने यहाँ पर बहुत ही कम कर दिया है। तो अभी हम जो इसको लगाने का तरीका बता देता हूँ। देखिए ये जो पट्टी बनी हुई है, ये पट्टी को ये सफ़ेद डायरेक्शन में आपने लगाना है। उसके पहले आपने यहाँ पर जो है इसको थोड़ा सफ़ा कर देना है दोस्तों, ताकि ये दिक्कत ना बने। अभी किधर के साइड में गया वो भी आपने देखना है। हाँ ये वाला देखिए अच्छे से यहाँ पर आपने इसको थोड़ा सफ़ा कर देना है, ताकि हमारा जो कैपेसिटर है इसका जगह है ये लेग लगने का वो यहाँ पर क्लियर हो जाए दोस्तों। देखिए
यहाँ पर इस जगह को आपने क्लियर कर देना है। तो मैंने इस जगह को क्लियर कर दिया है। अब इसके अंदर कैपेसिटर लगाएंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, कैपेसिटर को मैंने यहाँ पर अच्छे से फिक्स कर दिया है। इसकी जो जगह है तो उसको यहाँ पर मैंने निकाल दिया है दोस्तों। अभी हम इसमें कैपेसिटर लगाएंगे। तो देख सकते हो थोड़ा यहाँ पर दिक्कत कर रहा है कैपेसिटर लगाने में, तो अच्छे से लगाएंगे हम। पावर ऑफ करके आपने कैपेसिटर लगाना है। देखिए यहाँ पर कैपेसिटर जो है अपने इस डायरेक्शन में लगाना है दोस्तों, जो कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे। ये देखिए बहुत ही सिंपल तरीके से लग जाता है दोस्तों। और जो वैल्यू है वो अभी यहाँ पर 25 की है, आप 35 का भी यहाँ पर लगा सकते हो दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं आती है। अभी हम इसको अच्छे से यहाँ पर शोल्डरिंग कर देंगे दोस्तों। देखिए अच्छे से शोल्डरिंग कर देंगे। देखिए यहाँ पर शोल्डरिंग अच्छे से करना है आपने। तो चलिए शोल्डरिंग का जो ये तार है इसकी हेल्प से हम यहाँ पर इसको अच्छे से शोल्डरिंग कर देंगे दोस्तों। देखिए शोल्डरिंग आपने अच्छे से करना है, वरना यहाँ पर जो है दिक्कत बन सकती है। और जो ये ग्राउंड है, ये ग्राउंड हम यहाँ पर कनेक्ट कर देते हैं दोस्तों। देखिए फिक्स हो गया अभी। और कहीं झमेला है तो उसको भी देख लेना है, कहीं ड्राई शोल्डरिंग वगैरह आपको दिख रही है तो उसको भी आपने यहाँ पर देख लेना है दोस्तों। देखिए पूरी तरीके से फिक्स हो गया है, कहीं भी अभी प्रॉब्लम इसके अंदर मुझे तो नहीं दिखाई दे रही है दोस्तों। देखिए पूरी तरीके से बिल्कुल ओके है। यहाँ पर थोड़ा मुझे दिक्कत दिख रहा है तो उसको भी हम यहाँ पर क्लियर कर देते हैं। देखिए यहाँ पर क्लियर हो गया है दोस्तों। चलिए अभी आपको यहाँ पर चेक करके दिखा देता हूँ, कोई भी नॉइस इसके अंदर नहीं आएगी। और यहाँ पर कैपेसिटर लगने के बाद में आपने जो है यहाँ पर ब्रश की हेल्प से अच्छे से यहाँ पर सफा कर लेना है, ताकि कोई भी यहाँ पर शॉर्ट सर्किट ना बने दोस्तों। इस तरीके से आपने यहाँ पर सफा कर लेना है, ताकि जो ये सर्किट बोर्ड है यहाँ पर प्रिंटेड सर्किट बोर्ड पीसीबी, इसके अंदर कोई भी शॉर्ट सर्किट ना बने दोस्तों। तो देखिए अभी एक बार आपको इधर से और दिखा देता हूँ। बस ये घूमते ही जा रहा है दोस्तों। तो देखिए इस तरीके से कैपेसिटर की जो साइज़ होती है, आपने साइज़ के ऊपर कभी भी नहीं जाना है, आपने जो है इसका वैल्यू देखना है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो। ये 35 वोल्ट का कैपेसिटर है और यहाँ पर ये 25 वोल्ट का है, तो चल जाता है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं आती है इसके अंदर, बेझिझक होकर चल जाता है। क्योंकि इसके अंदर पहले जो है 35 वोल्ट के लगे थे, ये 25 वोल्ट के लगे थे, सॉरी दोस्तों। तो ये 35 वोल्ट का मैंने लगाया है, और एक इलेक्ट्रॉन का भी मैंने ही लगाया था। उसके पहले मैंने 2 35 वोल्ट के लगाए थे, बट मेरे पास नहीं थे, तो मैंने यहाँ पर 25 वोल्ट का लगा दिया है, बट चल जाता है, कोई भी इशू नहीं आता है दोस्तों। देखिए इसमें भी जो है 25 वोल्ट का ये सैमो का कैपेसिटर है, अच्छा कैपेसिटर होता है दोस्तों। तो चलिए अभी हम इसको यहाँ पर सप्लाई देते हैं और देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने मल्टीमीटर को जो है देख सकते हो आप डीसी की रेंज पर लगा दिया है। और अभी यहाँ पर अपने इसका वोल्टेज देखना है, यहाँ पर फ्लैक्चुएट होता है या नहीं, यानी कि जो पावर को ऑन कर लेता हूँ। तो देखिए पावर को मैंने यहाँ पर ऑन कर दिया है, शायद आपको आवाज़ सुनाई दिया होगा। देखिए पावर को ऑन कर दिया है मैंने। अभी दोनों लाइन पर हम यहाँ पर वोल्टेज चेक करेंगे दोस्तों। देखिए यहाँ पर 16 वोल्ट है और यहाँ पर भी 16 वोल्ट है, यानी कि हमारे दोनों वोल्टेज जो है प्लस माइनस के यहाँ पर वोल्टेज दोनों भी इक्वल यानी कि सेम बन रहे हैं। अभी इसमें जो हमिंग का इशू नहीं आएगा दोस्तों। तो इस तरीके से अलग अलग रीज़न से हमिंग का इशू यहाँ पर हमें देखने के लिए मिलता है दोस्तों। तो आप यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके स्टेप को जो है उसको प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो दोस्तों। जैसी भी प्रॉब्लम है उसको आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिएगा और उसको फेस आउट करिएगा, तो आपकी यहाँ पर प्रॉब्लम बहुत ही सिंपल तरीके से सॉल्व होती है। बट आपने कोई भी फॉल्ट हो उसको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना ही करना है। सबसे पहले अगर इस तरीके से दिक्कत आती है तो अपने ट्रांसफार्मर को देखना है। अगर ट्रांसफार्मर में से ये 3 वायर निकलते हैं 12-0-12 की, अगर इसमें से एक भी वायर बंद होगी ट्रांसफार्मर में से, ये पीली या फिर ग्राउंड, तब भी हमिंग का इशू करेगा। इसमें कुछ डायोड लगे होते हैं जैसे कि मैंने आपको बता दिया, तब भी हमिंग का इशू करेगा। कैपेसिटर अगर वीक हो गए, फट गए या फिर निकल गए, शोल्डरिंग यहाँ पर निकल गई है, तब भी यहाँ पर हमिंग का इशू करेगा दोस्तों। अलग अलग रीज़न से हमिंग का इशू आता है, बेझिझक होकर चलेगा दोस्तों, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। आपको यहाँ पर अच्छे से दिखाई दे, सॉन्ग को प्ले कर देता हूँ। और देखिए आपको अगर नॉलेज है तो आप फ्री में ही घर पर ये काम कर सकते हैं।
नॉलेज नहीं है तो पहले नॉलेज लीजिएगा दोस्तों, अच्छी सी वीडियो को देखिएगा, वरना आप जो है होम थिएटर का यहाँ पर धिंगाना कर दोगे तो फिर आगे आपको ज़्यादा पैसा लग सकता है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों इस तरीके से वर्क करता है। अभी जो इसमें थोड़ा दिक्कत हो गया है, इसका जो ये वाला है ये थोड़ा इसमें से निकल गया है, तो इसको कहीं पर लगाना पड़ेगा, वरना ये जो स्पीकर को अंदर जो ऊपर है उसको यहाँ पर डैमेज कर देगा दोस्तों। देखिए यहाँ पर थोड़ा ये जो है यहाँ पर 780 पर हमारा रेगुलेटर जो है पैनल को चलाने के लिए होता है, वो यहाँ पर दिक्कत करेगा। तो देखिए दोस्तों लगभग 10 से 20 रुपये में आप इस जो है होम थिएटर को रिपेयर कर सकते हो। और सामान का यहाँ पर उतना ये नहीं होता है दोस्तों, रिपेयरिंग का कॉस्ट जो होता है वो आप यहाँ पर 300 से 350 रुपये ले सकते हो दोस्तों। बट 300 रुपये के ऊपर ही मैं तो लेता हूँ, क्योंकि जो स्किल होती है ये सब सीखने के लिए कहाँ कौन सा लगाना है वो जानकारी होना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। सामान तो आप मार्केट से लाकर कौन सा कभी भी लगा सकते हो, बट उसको लगाना कैसे है, फॉल्ट क्या है वो ट्रेस करना होता है। तो मेरा जो यहाँ पर सर्विस चार्ज है वो अगर कुल मिलाकर यहाँ पर हो गया तो लगभग हमारा 300 से 350 रुपया हो गया है दोस्तों। तो चलिए ट्रांसफार्मर को यहाँ पर इसको जो है फिक्स कर देते और पैनल को भी फिक्स कर देते इस वाले, और आपको यहाँ पर सॉन्ग चलाकर दिखा देता हूँ दोस्तों। अभी तो आपने यहाँ पर इसमें सॉन्ग चलाकर देखा ही है, बट ये कंप्लीट करके भी आपको चेक करके दिखा देता हूँ दोस्तों। तो चलिए दोस्तों फटाफट से मैं जो हूँ यहाँ पर पैनल को फिक्स करूँगा, लेकिन अभी मैं इसमें थोड़ा अलग तरीके से फिक्स करूँगा। ये जो है यहाँ पर ये सब निकाल दूँगा दोस्तों, यहाँ पर इस तरीके से मैं फिक्स नहीं करूँगा दोस्तों, थोड़ा अलग तरीके से फिक्स करूँगा। तो चलिए फटाफट से इसको मैं कवर अप करके आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर इसके जितने भी ये वायर वगैरह थे, इन सभी वायर को मैंने ये देखिए पूरे जितने भी थे यहाँ पर ये पेचों में लगे हुए, तो सभी को मैंने यहाँ पर निकाल कर फेंक दिया है। और बिल्कुल यहाँ पर देखिए आप पहचान नहीं सकते हो कंपनी के जैसा यहाँ पर जितने भी पेच थे सभी पेचों को मैंने यहाँ पर जो है देखिए यहाँ पर मैंने सभी पेचों को जो है एक एक से लगा दिया दोस्तों। तो अगर आपके होम थिएटर के भी यहाँ पर होल्स बढ़ जाते हैं और उनमें से जो स्क्रू लगाने में आपको दिक्कत होती है और यहाँ से एयर आपका जो सबवूफर है वो एयर बाहर की ओर फेंकता है और फटफट सी आवाज़ आती है बेस फटने की, तो आप इस प्रॉब्लम को बहुत ही सिंपल तरीके से यहाँ पर सॉल्व कर सकते हो दोस्तों। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से नायलॉन स्लीव जो होते हैं पीवीसी के, वो जो हम गिट्टी भी बोलते हैं तो ग्रिप भी बोलते हैं, कोई कोई अलग अलग जगह पर अलग अलग इसके नाम होते हैं। तो इसको आपने लेना है और इसके यहाँ पर इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़े करके इन होल में डाल देना है दोस्तों। और होल में डालने के बाद में इसके अंदर थोड़ा थोड़ा फेविक्विक या फिर कोई भी सॉल्यूशन डाल देना है। उसके बाद में अपने 10 से 15 मिनट के बाद में जो है सभी स्क्रू को यहाँ पर टाइट कर देना है, तो बहुत ही अच्छी तरीके से ये लगेगा। और देखिए ये अभी निकलता भी नहीं है, पूरी तरीके से फिक्स हो चुका है दोस्तों। तो इस तरीके से आप करके इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। अभी आपका बेस भी नहीं फटेगा और जो आपका प्रॉब्लम था वो भी यहाँ पर नहीं होगा दोस्तों। तो देखिए दोस्तों सेटअप को मैंने पूरा कंप्लीट कर लिया है। पीछे का कवर हमने लगाना यहाँ पर बहुत ही ज़रूरी है, वहाँ से जो है एयर जो है बेस की वो लीकेज होती है दोस्तों, जिसके कारण फटाफट सा बेस का आवाज़ आता है। और ये लाइट भी मैंने इसके अंदर चेंज किया है, क्योंकि आपको पता होगा आई बॉल में ज़्यादा करके यहाँ पर ब्लू कलर का लाइट आता है, ये RGB इसके अंदर मैंने ही लगाई है दोस्तों। तो चलिए अभी आपको यहाँ पर सॉन्ग प्ले करके दिखा देता हूँ। बहुत ही अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है दोस्तों। अगर मेरी वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला हो, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर करना दोस्तों। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।